फ्रिज टूर ऑफ सिस्टोलॉजी। एक मिनट, मैं आपको अपना फ्रिज टूर देता हूँ। मेरा फ्रिज का दरवाज़ा खुलेंगे ना, ठीक है, तो इस साइड पे, राइट साइड पे ना बोतलें आ जाएंगी और कुछ दवाइयाँ आ जाएंगी। पर सामने आप नज़र मारेंगे तो कहने को खूबसूरत सा आइसक्रीम का डब्बा पड़ा होगा, जो आप खोल के देखोगे तो उसके अंदर रात का बचा हुआ सालन पड़ा होगा। ठीक है जी। कितना टाइम लगा मुझे ये फ्रिज टूर देते हुए? 15 सेकंड। तो आपने 15 मिनट में एक या न्यूक्लियर का फार्मूला बताया। जब कुछ नहीं था आपके पास बनाने को तो एक दिन छुट्टी कर लेते। ये फ्रिज टूर क्या होता है? चलो, गेमिंग सेटअप टूर होता है, रूम टूर होता है, हाउस टूर हो गया, फ्रिज टूर क्या है?